ऐसी अजीबोगरीब आवाजें जिसे आप पहली बार सुनोगे और लास्ट वाले को तो मिस बिल्कुल भी मत करना। नंबर 3, क्या आपने कभी ये सोचा है कि पिरामिड्स को बनाने वाले एंशिएंट इजिप्शियन की आवाज आखिर कैसी होगी? तो चलिए आज सुनते हैं। नंबर 2, आपको तो ये पता ही होगा कि वेल की आवाज कितनी डरावनी लगती है, पर क्या आपने कभी किसी वेल को गाते हुए सुना है? अगर नहीं तो आज सुन लो। नंबर 1, द साउंड ऑफ कोवाई बर्ड। और सबसे दुख की बात तो यह है कि यह उसकी आखिरी वीडियो थी, उसके बाद यह पक्षी एक्सटिंक्ट यानी कि गायब हो चुका है दुनिया से।